अरे देखो तुम गलत सोच रहे हो, मैं अपनी आईडी में कभी हैक नहीं लगाता हूँ। तो हर राउंड में आप 1v4 अकेले कैसे कर लेते हो? अरे 1v4 करने की क्या बात है, यूं ड्रॉग करो सीधे हेड लगता है। तुम कहो तो तुम्हें भी हेड मारना सिखा दूंगा। The next day. क्या कहा, कौन मारता है 1v6? अरे कुछ नहीं, वो मैं ऐसे ही बोल रहा था। अरे हम भी 1v4 मारते हैं, हमें भी तो पता चले कौन 1v6 मारने लग गया। अरे मैं राइस्टार की बात कर रहा हूँ, एक गोली से 6 बंदों को मारता है। वो उन साले कस्टम में ग्रेनेड क्यों किया था तूने? तुझे पता है मैं यूट्यूब पर लाइव स्ट्रीम चला रहा था और फिर भी तूने ग्रेनेड किया। White 444। अरे भाई वो मेरे से गलती से ग्रेनेड हो गया था। साला अभी भी झूठ बोल रहा है, आज तेरे को इधर ही नॉक कर दूंगा।